गाइस वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं इस वॉच को डी फ्रिज में डालने वाला हूँ। देखो कि डी फ्रिज है गाइस, तो देखो कितनी देर तक सरवाइव कर पाती है ये। इसमें देखो 6-4 हो रहे हैं। अब इसको 2 घंटे बाद निकालते हैं गाइस। इसके अंदर डाल दी मैंने। टाइम पूरा हो चुका है फ्रिज में से घड़ी निकालने का। देखते हैं घड़ी की हालत कैसी हो गई। देखो ये पड़ी है गाइस, घड़ी ये पड़ी है। देखो वो पूरी बर्फ में जब गई है तो घड़ी तो यहाँ पे चल रही है, मगर टाइम गलत दिखा रही है गाइस। कैशियो की थी ओरिजिनल, लाइट भी चल रही है इसकी, लाइट भी वर्किंग है इसकी। तो गाइस चल तो रही है मगर इसमें टाइम गलत दिखा रही है। तो गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और लाइक एंड